हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो वैकेंसी थी ग्रुप सी और डी की, जिसमें कि दोस्तों आपकी आंसर की आ चुकी है, रिजल्ट आपका जारी होने वाला है। किस डेट को जारी होगा, कट ऑफ कितनी रहेगी और दोस्तों टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा, कितनी मिनिमम आपकी स्पीड होनी चाहिए, ड्राइविंग टेस्ट दोस्तों कैसे होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको तैयार रखने हैं, इन सब बातों को दोस्तों आज की इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। अगर बात करूं दोस्तों, आपके नंबर 65 के आसपास बन रहे हैं, चाहे दोस्तों 65 से एक दो नंबर कम है या एक दो नंबर ज़्यादा है, क्योंकि दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में आपके या तो एक दो नंबर कम हो जाएगा या एक दो नंबर आपके बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों अब अपनी आगे की तैयारी कंटिन्यू शुरू कर सकते हैं। अगर आपने अप्लाई किया है हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए, तो दोस्तों आपकी योग्यता यानी क्वालिफिकेशन स्टेनोग्राफी में दोस्तों डिप्लोमा या प्रमाण पत्र के साथ दोस्तों स्नातक की डिग्री, और दोस्तों स्टेनोग्राफी में 80 शब्द प्रति मिनट, और दोस्तों हिंदी में टाइपिंग के लिए 30 शब्द प्रति मिनट आपको टाइप करने होंगे। और इसके साथ ही दोस्तों DOE ACC सोसाइटी के द्वारा CCC प्रमाण पत्र, और दोस्तों कंप्यूटर पर हिंदी या अंग्रेजी टाइप राइटिंग के लिए आपको दोस्तों 25 से 30 मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, हिंदी और अंग्रेजी में टाइपिंग के लिए आपकी स्पीड। तो दोस्तों जो 80 शब्द प्रति मिनट आपको टाइप करने होंगे वह बिना किसी दोस्तों पैराग्राफ के होंगे। तो दोस्तों यह भी आप ध्यान में रखें, आपका सर्टिफिकेट दोस्तों CCC प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए दोस्तों, जो कि DOE ACC सोसाइटी के द्वारा दोस्तों दिया गया या जारी किया गया होना चाहिए। अगर बात करूं दोस्तों अंग्रेजी स्टेनोग्राफर के लिए, तो दोस्तों क्वालिफिकेशन में आपके पास है स्टेनोग्राफी में दोस्तों डिप्लोमा या प्रमाण पत्र के साथ स्नातक की डिग्री, स्टेनोग्राफी में दोस्तों 100 शब्द प्रति मिनट, और अंग्रेजी में टाइपिंग के लिए 40 शब्द प्रति मिनट, और दोस्तों इतनी गति आपकी होनी चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों DOE ACC सोसाइटी के द्वारा CCC प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। कंप्यूटर पर दोस्तों हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग के लिए 25 से 30 मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए प्रति मिनट, इतनी दोस्तों आपकी अगर स्पीड है तभी आप दोस्तों क्वालिफाई कर पाएंगे अपना इस टाइपिंग टेस्ट को। तो दोस्तों यह आपको ध्यान में रखना है। अगर बात करूं दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की, तो नील्ट यानी दोस्तों जो कि DOE ACC सोसाइटी के द्वारा जारी CCC प्रमाण पत्र के साथ दोस्तों उर्दू और हिंदी के आपको ज्ञान होना चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों इंटरमीडिएट और दोस्तों हिंदी के लिए 25 शब्द प्रति मिनट, और कंप्यूटर पर अंग्रेजी टाइपिंग के लिए 30 शब्द प्रति मिनट आपकी स्पीड है, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। अंकगणित क्षेत्रविधि और दोस्तों प्रारंभिक भूमि सर्वेक्षण और मानचित्र 1908 के अधिनियम संख्या 5 के दोस्तों आदेश XXXVI और दोस्तों जूनियर असिस्टेंट के कार्यों का आपको ज्ञान होना चाहिए। यह दोस्तों आपसे टेस्ट लिया जाएगा, तभी आप क्वालिफाई कर सकते हैं, तब इन शर्तों का आप पूरा करते हैं, इनका दोस्तों आपको ज्ञान है। टाइपिंग दोस्तों आपकी हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में दोस्तों आपकी 30 मिनट प्रति दोस्तों मिनट होनी चाहिए आपकी टाइपिंग है। इन सब दोस्तों अंकगणित क्षेत्रमिति और प्रारंभिक भूमि सर्वेक्षण मानचित्र का आपको ज्ञान होना चाहिए ही। अगर बात करूं दोस्तों आगे की प्रोसेस की, जिसमें कि आपका चालक का दोस्तों जो रहता है, तो इसके साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो दोस्तों चालक यानी ड्राइवर की पोस्ट के लिए हाई स्कूल ड्राइविंग लाइसेंस के साथ कम से कम दोस्तों 3 साल की अवधि के लिए चार पहिया वाहन चलाने का दोस्तों लाइसेंस है, यानी दोस्तों कम से कम 3 साल के दोस्तों आपके पास अनुभव एक्सपीरियंस होना चाहिए। और इसके साथ ही दोस्तों हैवी लाइसेंस अगर आपके पास है, और इन दोस्तों शर्तें जैसे कि दोस्तों मोटर वाहन अधिनियम 1988 में निर्धारित यातायात नियमों का आपको ज्ञान होना चाहिए, जैसे कि दोस्तों ट्रैफिक रूल हो गए, लाइटों जैसे रेड लाइट के ऊपर दोस्तों किस रेड लाइट पर तोड़ने पर कैसा जुर्माना होता है, हर चीज़ का दोस्तों चाहे आपको सिग्नल तोड़ने पर हो, किसी दोस्तों निशान का क्या अर्थ होता है, इन सब बातों का आपको ध्यान होना चाहिए। हिंदी और अंग्रेजी दोस्तों भाषा में लिखने और पढ़ने की आपके पास आप सक्षम होने चाहिए। शारीरिक रूप से आप दोस्तों मजबूत हैं, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे जून इस दोस्तों चालक यानी ड्राइवर की पोस्ट के लिए। तो दोस्तों आप ध्यान में रखें कि आपका जो लाइसेंस है हैवी लाइसेंस हो आपको रेडी रखना है दोस्तों, और इन सब नियमों को आप एक बार जरूर दोस्तों ध्यान में रखें। किस निशान या दोस्तों जो जैसे कि
दिया होता है, उसका क्या अर्थ होता है, कौन-कौन से दोस्तों नियम बनाए गए हैं ट्रैफ़िक से संबंधित जो कि 1988 के अधिनियम में वर्णित है, तो तभी आप क्वालीफ़ाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी डॉक्यूमेंट को और इन सभी दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो में चर्चा किया, आपको ध्यान में रखना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। आपके रिज़ल्ट की दोस्तों डेट 20 जनवरी आपकी रिज़ल्ट की डेट है, 20 जनवरी तक आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको 15 दिन का समय दिया जाएगा और ज़ाहिर-सी बात है इतने समय में दोस्तों आप टाइपिंग की दोस्तों तैयारी नहीं कर पाएँगे, इसलिए आज से ही दोस्तों शुरू कर दें और डॉक्यूमेंट को दोस्तों रेडी रखें।